अभी मजा आएगा ना भिड़ो। अच्छा हमको सिखा रही है। ये फंस गया सीएम। गजब बेइज्जती है। कोई तरीका है भीख मांगने का? अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकल। प्यारी समझ गई। उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। नहीं झूठ बोल रहा है। अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या? बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ। चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। चुप, बिल्कुल चुप। चीटिंग करता है तू, चीटिंग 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 करता है तू। मौत को छू के टक से वापस आ सकता हूँ। तुमसे ना हो पाएगा। कभी कभी लगता है कि अपन ही भगवान है। टेंशन नहीं लेने का, अपुन है ना। मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। आई एम सॉरी बाबू। तोबा तोबा तोबा, थारा मूड खराब कर दिया। नाइस। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो ना? भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ, मैं तो कुछ और ही समझ रहा था। क्यों हिला डाला ना। एक्टिंग है, असली है ये लोड़ा। कुछ शर्म आया है? Once more! मरना तेरे को डर नहीं लगता? तेरी दादागिरी निकाल दूंगा मैं। यही नहीं अभी और सुनिए। साले मजाक बना के रखते हो। मैं गरीब हूँ। अच्छा ठीक है समझ गया।